हेलो भाई, देखिए एनवीएस की जो जो जेएस वाली पोस्ट थी, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट वाली पोस्ट थी, उसका जो टाइपिंग हुआ 1 मंथ से ज़्यादा हो गया है। ये शायद 12-13 तारीख को थी, दिसंबर में इसकी टाइपिंग लगी थी। तो आज उसकी जो मतलब हम देख रहे थे ऑफिशियल साइट पर, तो उसकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लिस्ट भी आ चुकी है। उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट भी आ चुकी है और लिस्ट भी आ चुकी है किसका कब है, और जो उनको कॉल लेटर कैसे आएंगे वो आपको हम वीडियो में बताएंगे आगे कि कॉल लेटर वगैरह कैसे आने वाले हैं और क्या क्या ले जाना होगा, वो आपको पूरी वीडियो को आप देखते रहें लास्ट तक। देखिए ये हम आ चुके हैं ऑफिशियल साइट पर। ये ऑफिशियल साइट रही एनवीएस की, और इसमें जो आज 24/1/2023 को ये आई है, शेड्यूल फॉर वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड गेट कैंडिडेट फॉर द पोस्ट ऑफ जेएसए। ये एचक्यू हेडक्वार्टर वाली है, और ये जेएसए जेएनवी कैडर डायरेक्ट रिक्वायरमेंट 2021 भाई। ये 24/1 को आज पीडीएफ आई हुई है। अब इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और इसमें देखते हैं कि किसका कब है, और जो भी लिस्ट होगी उसमें जो जो टाइपिंग में पास हुए हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेंगे। अभी देखते हैं डेट्स कब की हैं। हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। लिस्ट डाउनलोड हो रही है और उसको हम आपको बताते हैं कितनी क्या है। लिस्ट डाउनलोड हो चुकी है, अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो देखिए इसमें ये जो आज का नोटिस है और इसमें दिखाया गया है जो अपना कब से है। हाँ, इसमें देखो ये बता रखा है कि स्किल टेस्ट के लिए 1:5 में कैंडिडेटों को पास किया था वैकेंसीज के। और इसमें जो स्किल टेस्ट है वो 13/12/2022 को हुआ था। 13 दिसंबर को इसका स्किल टेस्ट हुआ था। जो कैंडिडेट इसमें पास हुए हैं उनका हो रहा है अब। देखिए इसमें जो हाँ ये दे रखा शेड्यूल और टाइम कब है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और सेंटर भी दे रखा है कहाँ पर होने वाला है। जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट वाला हेडक्वार्टर वाला है ना, ये आरओ वाला कैडर्स के लिए। ये डेट ऑफ वेरिफिकेशन 9/2 को है। रिपोर्टिंग टाइम 9 बजे है इनका। और जो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट वाले जेएनयू कैडेट इनके लिए 15 फरवरी से 24 को होंगी, और 19 तारीख को नहीं होंगी ना। 15 से 24 फरवरी तक होने वाले हैं। और आपको जो लिस्ट वगैरह आगे दी गई है, और ये सेंटर हमको यहाँ पर जाना है। रिपोर्टिंग वेन्यू सबको यहाँ पर आना होगा, मतलब जिन्होंने भी दिया जो स्किल टेस्ट में पास हो चुके उनको। एनवीएस ये है नवोदय विद्यालय समिति हेडक्वार्टर B15 सेक्टर 62, ये इंडस्ट्रियल एरिया नोएडा यूपी, मतलब नोएडा सेक्टर 62 में जाना है आपको ये जो। और आपको इसके जो रिगार्डिंग है जो वो मेल आपके पास आ जाएगा, कॉल लेटर संबंधित है जो मेल के लिए आपको भेज दिए जाएंगे। देखिए इसमें जो नीचे जो लिस्ट में आपको नाम आप देख सकते हो आपका कब है, वैसे लिस्ट दे रखी है इनमें, तो आप देख सकोगे। लेकिन इसमें जो महत्वपूर्ण बातें हैं, क्या क्या याद रखनी है, क्या क्या ले जाना है, उससे संबंधित हम आपको बता देते हैं। इसमें देखो इन्होंने क्या बताया हुआ है, पॉइंट्स वाइज पॉइंट आपको क्लियर कर देंगे कि इसको क्या क्या हुआ है। देखिए इसमें जो पॉइंट नंबर 1 है उसको अंडरलाइन भी कर रखा है और इसको बोल्ड भी कर रखा है, इन्होंने गहरा कर रखा है कि देखिए इसमें जो बायोडाटा फॉर्म है वो इसके जो अपन जो नोटिफिकेशन के लास्ट में देखेंगे तो एंड में दे रखा है इन्होंने। उसको आपको भर के लाना है कैंडिडेट को खुद को, उसको जो प्रिंट आउट निकलवा के और उसका भर के लाना होगा। उसमें पार्ट फर्स्ट को भरना है, और लेकिन सेकंड वाला पार्ट है उसको नहीं भरना क्योंकि वो ऑफिस के काम को होगा। इसमें पॉइंट नंबर फर्स्ट में ये समझा रखा है। तो ये सभी को मैंडेटरी है, सभी को ले जाना होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे तब। और इन्होंने पॉइंट नंबर 2, 3 और 4 में ऐसे समझा रखा है कि भाई जो जिनका नाम है वही कैंडिडेट आएंगे, और उनका ऐसा नहीं है कि वो उनके परमानेंट मतलब जॉब लग चुकी है, अपॉइंट हो चुके हैं वो। अभी तो सब कुछ टेम्पररी है। ऐसे पॉइंट नंबर तीनों में समझा रखा है। आगे देख लेते हैं आगे के पॉइंट में इन्होंने क्या कर रखा है और क्या क्या उनको ले जाना है जो भी है। देखिए इन्होंने जो पॉइंट नंबर 6, इन्होंने पॉइंट नंबर 6 में साफ साफ लिख रखा है कि जो आपका कॉल लेटर होगा ना, वो आपको कॉल लेटर होगा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको मेल से सेंड कर दिया जाएगा। पॉइंट नंबर 6 को देखिए ध्यान से, और रजिस्टर्ड जो मेल आपकी थी उस पर आ जाएगा। और मतलब इसके अतिरिक्त जो एनवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी इसकी लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी कॉल लेटर की, तो आप उसके लिए चिंतित ना हो, वो तो आपकी आ जाएगी, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं जो बात कर रहा था कि आपको क्या क्या ले जाना होगा वो इसके देखिए पॉइंट वाइज इन्होंने दे भी रखा है नोटिफिकेशन में, यहाँ पर बता रखा है इन्होंने। फ़ोटो जो मैच होगा वो कराएंगे, एप्लीकेशन में था उसके सेल्फ अटेस्टेड भी करवाएंगे फ़ोटो को, वो भी चाहिए। आइडेंटिटी इसके लिए क्या चाहिए, ये चाहिए इट इज़ वेरीफाइड विद अप्रोप्रिएट प्रूफ, पेन, ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी कार्ड हो, पासपोर्ट, आधार, आपके पास जो भी हो वो ले जाएंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपका 10th सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। SC ST OBC आप कुछ कैटेगरी EWS में हो तो इनके लिए आपको ये ले जाना होगा। EWS वालों के लिए जो 2021-22 वाला चाहिए होगा। ये PWD कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन इनके लिए होगा। और इसमें एज क्या है कि डज नॉट एक्सीड द मैक्सिमम एज ऑन 10/2/2022 को, ये तो वो आपने नोटिफिकेशन में उसके फॉर्म भी भरा होगा उस हिसाब से। और क्वालिफिकेशंस क्या है, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए इन्होंने इसके लिए दोनों के लिए है, जो कि 15 से 21 जनवरी को जो नोटिफिकेशन रिक्वायरमेंट हुआ था उन्होंने बता रखा था। जो 12वीं पास रिकॉग्नाइज बोर्ड कोई सी बोर्ड से हो, और जो टाइपिंग वगैरह वो तो हो चुकी हैं सब कुछ। 12th पास उसके लिए तो उसका ही देखेंगे, और तो क्या देखेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में।
और मैंने जो वीडियो के शुरू में जिसकी बात करी है कि जो आपकी जो नोटिस जो मैंने ओपन किया था कि जो एक बायोडाटा फॉर्म आपको निकलवा के ले जाना होगा, साथ में प्रिंट आउट निकलवा के और उसको भर के ले जाना होगा कैंडिडेट के द्वारा, ये वो है, ये वाला है जो आपको लास्ट में मिल जाएगा। इसको आप भर के वहाँ पर ले जाएंगे। ये इसका जो ये है ना पार्ट फर्स्ट है बायोडाटा वाला, ये आपको सिर्फ भरना है। ये वाला तो कैंडिडेट को खुद को भर के ले जाना होगा। और जो लेकिन इसमें पार्ट सेकंड है, मैं बोल रहा था कि इसको ऑफिस यूज़ के लिए है, इसको वो यूज़ करेंगे, इसको भरना नहीं है अपन को, बस ऐसे ही ले जाना है। तो इसको आपको सभी इनका प्रिंट आउट निकलवा लेना, एक एक या दो निकलवा लेना। अगर एक बार गलती हो जाती है तो दूसरा आप सही करके उसको भर सकते हैं। दो निकलवा लें, उसमें क्या है। ये यहाँ तक निकलेगा सारे प्रिंट आउट। चलो अब हम आपको दिखा देते हैं कि कैसे हम इसमें सर्च करेंगे कि हम पास हुए फेल हुए हैं। या तो आप नाम मिला के सर्च कर लेना, या आपके एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर देखिए, ऐसे हम इसमें सर्च करेंगे। ये मैंने भी दी थी टाइपिंग इसकी, तो देखते हैं हम पास हुए फेल हुए हैं। वीडियो बहुत लंबी हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम अपना नाम इसमें सर्च कर लेते हैं। स्पेस देने होगा, 1 मिनट। अब हमने अपना नाम सर्च किया और ये देखिए, ये है 1133 नंबर पर, ये हमारा नाम है। और ये हमारा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो होने वाला है 23 फरवरी 2023 को 1 बजे रिपोर्टिंग टाइम दे रखा है इन्होंने। जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, ये देखिए हमने अपना नाम सर्च कर लिया इसमें, और ये होगा। तो जो कैंडिडेट टाइपिंग में पास हुए हैं और उनके जो इनका लिस्ट में नाम है, उनके लिए उनको कॉन्ग्रेचुलेसन, बधाई हो। और वो अपना वेरिफिकेशन के लिए तैयार कर ले। जो भी डॉक्यूमेंट उनकी कॉपी भी चाहिए होंगी, कई फ़ोटो भी चाहिए होंगे, और ओरिजिनल को भी आप ले जाएँ। जो भी रिक्वायरमेंट है इसमें है, आप सभी को तैयार करके रेडी रखें एकदम, क्योंकि डेट्स आपकी आ भी चुकी हैं फरवरी में। चलो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको इससे संबंधित कोई प्रॉब्लम, जो भी कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन संबंधित कोई समस्या हो, तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, तो हम आपको उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।